बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी सिर्फ एक आलू से प्लेट भर के आप ये पिन व्हील समोसे बना के रेडी कर सकते हैं। कोना कोना इसका जो है ये फ्राई होगा, बिल्कुल भी अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे। हर जगह से ये एकदम इक्वली फ्राई होंगे। ठीक है, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, हेल्दी होंगे। तो आज आपके साथ मैं पिन व्हील समोसे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बेहद आसान है। तो टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे मैंने जो है 1.5 कप मैदा ले लिया है। ठीक है, मैदा आपने अच्छी तरह से छान कर ही लेना है। तो इसमें जो है वो मैं छोटा चम्मच जो है वो नमक का डाल दूँगी कि ये सॉल्टी होंगे तभी टेस्टी लगेंगे। अब इसमें क्रिस्पीपन और खस्तापन लाने के लिए मैं 2 चम्मच भर के घी के ऐड करूँगी। अगर आप पसंद करते हैं तो इसमें मेल्टेड बटर जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अच्छी तरह से इसको पहले हम मिक्स करेंगे हाथों की मदद से। ठीक है, ताकि घी जो है तमाम मैदे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। एकदम से आपने पानी इसमें नहीं डाल देना, पहले हाथों की मदद से आपने इसको अच्छी तरह से रब कर लेना है। इस तरह से क्या बनेगा कि ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बन के जो है रेडी होंगे और बिल्कुल भी हार्ड नहीं बनेंगे। ठीक है, अब आपने थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करना है। हमने इसकी एक टाइट डो रेडी कर लेनी है। नॉर्मल जो घर में हम आटा गूंथते हैं ना, उससे ये थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। जब भी आपके ये पिनवेल रोल जो है वो अच्छी तरह से आपसे बन पाएंगे। ठीक है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हमने टाइट सी इसकी एक डो रेडी कर लेनी है। थोड़ा सा इसके ऊपर घी या ऑयल आप लगा के इसके ऊपर इस तरह से आप लगा दें ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो। तो 15 मिनट के लिए इसको मैं रेस्ट पर रख दूँगी, तभी हम साथ में इसकी फिलिंग जो है वो रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे एक मैंने मीडियम साइज़ का बड़ा आलू ले लिया है। इसको पहले अच्छी तरह से बॉईल करके ठंडा कर लिया था। उसके बाद ग्रेटर की मदद से मैं इसको फाइन ग्रेट करूँगी। कोई भी मोटा पार्ट जो है वो हमें इसमें नहीं चाहिए। बहुत अच्छी तरह से आपने ग्रेटर लेके इसको फाइन कर लेना है। ठीक है, कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे मैंने जो है बहुत ही फाइन चॉप प्याज ले लिया है। एक प्याज लिया है यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का। ठीक है, अब इसमें मैं डाल दूँगी हरा धनिया। बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट और खुशबू आएगी इससे। हरी मिर्चें 2 मैंने काट के इसमें डाल दी थी। अगर आप ज़्यादा मिर्चें पसंद करते हैं तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा भी कर सकते हैं। नमक जो है वो मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड किया है। ठीक है, हाफ़ टी से इसमें मैं लाल मिर्च का पाउडर जो है वो यूज़ करूँगी। चिली फ्लेक्स जो है वो भी इसमें मैं हाफ़ टी स्पून ही ऐड करूँगी। हल्दी जो है वो आप इसमें लाज़मी ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ही प्यारा कलर आएगा हमारे जो है पिनव्हील में। ठीक है, तो चिली फ्लेक्स जो वो भी हाफ़ टी स्पून मैं इसमें ऐड कर दूँगी। स्पाइसेस जो है वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। ठीक है, अजवाइन जो है ये आपने लाज़मी इसमें ऐड करनी है। इसको हथेली की मदद से क्रश करके हमने इसमें जो है ऐड कर देना है। अब इसमें इसका जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है कॉर्नफ्लावर। देखें, कॉर्नफ्लावर आपने इसमें लाज़मी ऐड करना है। अगर ये ऐड नहीं करेंगे तो क्या होगा कि जब आप अपने पिनव्हील जो है फ्राई करेंगे तो सारी फिलिंग जो है ऑयल में निकल जाएगी। ठीक है, तो इससे आपको डबल कोटिंग भी नहीं करनी पड़ेगी। तो ये वाला जो है इंग्रेडिएंट्स, ये इसका लाजमी इंग्रेडिएंट्स है, ये आप जो है स्किप नहीं कर सकते। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे। पानी वगैरह इसमें मैं बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगी। ठीक है, तो इस तरह से कुछ हमने इसको ड्राई सा मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखें आटा भी हमारा सेट हो चुका है। इसमें से मैंने एक पेड़ा जो है रोटी से बड़े साइज़ का जो है वो हमने पेड़ा ले लेना है। कुछ इस तरह से हमने एक, इसमें कुछ भी नहीं लगाना, बस सिंपल सा हमने एक पेड़ा बना लेना है और एक बड़ी सी पतली सी हमने इसकी जो है रोटी बेल लेनी है। ठीक है, अब जो फिलिंग हमने रेडी करके रखी थी ना आलू की, अब वो इसमें लगा देंगे। बहुत ज़्यादा भर के आपने नहीं लगानी। इस तरह से पतली सी हमने इसकी जो है कोटिंग करनी है। तो आराम से इसको हमने इस तरह से रोल कर लेना है। ठीक है, तो कॉर्नर्स में से आपने देख लिया होगा कि मैंने फिलिंग नहीं लगाई, वहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी लगाऊंगी। इससे क्या होगा कि जब हम इनको फ्राई करेंगे तो ये खुलेंगे नहीं।
ठीक है, आप पानी लगा लें, स्लरी बना लें, कुछ भी लगा लें, तो इससे क्या होगा, ये लॉक हो जाएंगे। तो इस तरह से हाथ की मदद से रोल करके आप इसको मज़ीद थोड़ा सा लंबा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इक्वल भी हो जाएगा। तो अब यहाँ पे आप चाहें तो तेज़ नाइफ़ की मदद से कट कर लें, मैं धागे की मदद से कट करूँगी। पहले मैं 1/2 इंच के यहाँ पे मार्क्स लगा लूँगी। इससे क्या होगा कि हमारे जितने भी रोल कट होंगे वो इक्वली कट होंगे, कोई भी बड़ा छोटा या मोटा नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह से आपने धागा ले लेना है सिलाई वाला। तो इससे आप प्रेस करेंगे ना तो आपके ये इजीली बन जाएंगे। ठीक है, कुछ इस तरह से। ये देखिए मैंने सारे ऐसे ही कट कर लिए हैं, बहुत आराम से कट हो जाते हैं। तो यहाँ पे ऑयल भी मैंने रख दिया है पैन में। बहुत ज़्यादा हमने ऑयल को गर्म नहीं करना। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑयल में हल्के से बबल्स जो हैं वो बने हुए हैं। तो एक पिन व्हील मैं यहाँ पे लूँगी, हथेली की मदद से थोड़ा सा इसको मैं प्रेस करूँगी। ठीक है, तो इसमें डाल दूँगी। आप देख सकते हैं कि हमारा ऑयल कितना गर्म है, हल्के से बबल्स होने चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म हमने नहीं करना। तो जल्दी जल्दी से जो हमने बाकी बना के रखे हैं वो भी इसमें डाल दें, ताकि इक्वली जो है इनको हीट मिले। ठीक है, तो यहाँ पे देखें आपने फ्लेम को हाई नहीं करना, एकदम से इसको पलटना नहीं है। 1-2 मिनट के बाद जब ये सेट हो जाए ना तो फिर आपने इसकी साइड जो है वो चेंज करनी है। 3 से 4 मिनट तक हमने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक करना है ताकि अंदर तक क्रिस्पी हो जाए। उसके बाद हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको 2 मिनट करना है, जब तक कि इसका क्रिस्पीपन ऊपर से ना आ जाए और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। बहुत ज़्यादा हमने इसको कलर नहीं देना कि जब ठंडे होते हैं तो ये मज़ीद डार्क हो जाते हैं। तो ये देखें माशाल्लाह से हमारे 4 से 5 मिनट में ही पिनव्हील समोसा जो है वो बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची, और ये ऊपर से इतने क्रिस्पी बने थे, अंदर से सॉफ्ट, कि आप इसको खाएंगे ना तो आप इसको एंजॉय करेंगे। ये देखें, आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। अंदर तक देखें, ये बिल्कुल अंदर से कच्चे नहीं हैं। ये देखें माशाल्लाह से। आप हरी चटनी के साथ इसको सर्व कीजिए, टोमेटो केचप के साथ, बच्चे बहुत खुश होकर खाते हैं। तो बहुत ही टेस्टी टी टाइम्स ये स्नैक्स बन के रेडी हुए हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में भी देंगे तो बच्चे बहुत खुश होकर अपना लंच बॉक्स जो है वो फिनिश करके आएंगे। तो अच्छी सी गार्निश कर लीजिए इसको। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगेगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसको ज़रूर लाइक करके जाइएगा, चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।